दोस्तों, सर्दी, खांसी, जुकाम ये तीनों बीमारी एक ही परिवार के सदस्य हैं, जो कि मौसम में बदलाव के कारण, हमारे रहन सहन और खान पीन में बदलाव के कारण आते हैं। और दोस्तों, किसी किसी को तो यह बार बार होते रहता है। आज के इस वीडियो में हम एक ऐसी आयुर्वेदिक मेडिसिन तैयार करेंगे जिससे कितना ही पुराना खांसी या जुकाम या सर्दी लगी हो, एक ही रात में आपको यह ठीक कर देगा। दोस्तों, ये दवाई इतनी ज़बरदस्त और असरदार है कि आपको एक बार खाने से ही आप बेहतर हो जाएंगे। तो आइए जानते हैं कि वो मेडिसिन क्या है और कैसे तैयार करते हैं। हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका हेल्दी फ्रेंड्स चैनल में। ये 3 मामूली लेकिन परेशान करने वाले रोग हैं। अगर आप भी अंग्रेजी दवाइयाँ खाकर अपना हेल्थ ख़राब नहीं करना चाहते और आयुर्वेद को अपनाना चाहते, तो ये वीडियो खास आपके लिए है फ्रेंड्स। इस मेडिसिन को तैयार करने के लिए सिर्फ 3 चीज़ों का इस्तेमाल करेंगे हम: अदरक, हल्दी और गुड़। हल्दी ठंड और सर्दी को ठीक करने के लिए घर में इस्तेमाल होने वाली सबसे अच्छी औषधि है। चूँकि हल्दी एक एंटीफंगल और एंटीबैक्टीरियल प्रॉपर्टी है, इसलिए ये हमें इन्फेक्शन और एलर्जी से भी बचाती है। चाहे कितना ही पुराना या बड़ा खांसी जुकाम हो, अदरक इस्तेमाल करने से यह ख़त्म हो जाता है। सबसे पहले दोस्तों, आपने अदरक लेना है। जितनी ज़रूरत लगे उतना लेके कद्दूकस कर लें या बारीक काट लें। उसके बाद दोस्तों, आपने एक बर्तन में थोड़ा पानी गर्म करना है और उस पानी में इन तीनों चीज़ों को यानी अदरक, हल्दी और गुड़ को पकाना है। जब यह पक के एक पेस्ट जैसा बन जाए तो आपका यह मेडिसिन तैयार हो जाएगा। खाने का समय दोस्तों, रात को और सुबह में खाना खाने के बाद इसे आप 1 चम्मच खा सकते हैं, लेकिन ध्यान रखिए दोस्तों, खाने से पहले हल्का गर्म ज़रूर कर लें। मेरा विश्वास है दोस्तों कि इसके एक बार इस्तेमाल करने से ही आपको बहुत ज़्यादा आराम मिलेगा। उम्मीद करता हूँ दोस्तों ये जानकारी आपको बहुत अच्छी लगी होगी। अगर सच में अच्छी लगे तो एक लाइक ज़रूर करें और ऐसे ही आयुर्वेदिक जानकारियों के लिए हेल्दी फ्रेंड्स चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबाएं ताकि हम आपसे जुड़े रहें।